एयर इंडिया की फ्लाइट क्रैश होने के 60 सेकंड के अंदर क्या हुआ था। देखो दोपहर के टाइम फ्लाइट ने टेक ऑफ किया, मौसम भी सही था और विजिबिलिटी भी ठीक थी, लेकिन प्लेन हाइट गेन नहीं कर पाया, लैंडिंग गियर अंदर नहीं गया, फ्लैप्स ओपन थे, इसका मतलब प्लेन हैवी ट्रैक में था। पायलट ने शायद कंट्रोल वापस लेने की कोशिश की, लेकिन प्लेन हिलते हुए बीजीएमसी हॉस्टल की तरफ जा रहा था। सिर्फ 45 सेकंड में प्लेन इतना लो आ गया कि लोगों ने उसकी आवाज सुनकर ऊपर देखा, फिर एक जोर का धमाका हुआ, हॉस्टल की बिल्डिंग हिल गई, प्लेन हॉस्टल पर गिरा और देखते ही देखते इसमें 269 लोगों ने अपनी जान गंवा दी। अल्लाह उन सभी के घर वालों को सब